चिड़िया चिड़िया के लिए बाजरी लगाने के लिए ये तैयारी हो रही है। आप देख रहे हैं किस तरह से खाई में पहले सणिये डालें, उसके ऊपर खाद और उसके ऊपर फिर जीवामृत डालने का काम हो रहा है। इस तरह की बाजरी लगाने का काम पिछले साल लगभग 500-600 बूंटे थे। इस बार 10,000 बूंटे लगाने का, बाजरी लगाने का लक्ष्य है। तो 10,000 बूंटों में एक बड़ी मात्रा में चिड़ियाओं के लिए, जीवों के लिए बाजरी हो जाएगी और साथ में ये